नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार वाला इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर चैनल में आप सबको स्वागत करता हूं। दोस्तों हमारे पास एक होम थिएटर आया है। ठीक है दोस्तों, इसमें हमिंग का प्रॉब्लम है, बैस में कोई साउंड नहीं दे रहा है। और दूसरा चीज़ हम आपको चेक कर नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि इसका ये जो वायर है ये ख़राब है दोस्तों। ये सारा हुआ है, वाइट हो गया, ऑटोमेटिक टूट रहा है। ठीक है दोस्तों, आइए इसको खोलकर चेंज कर हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। ठीक है, तो बस आप इस वीडियो पे बने रहें, तब तक हम इस होम थिएटर को खोल लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे हमने इसको खोल दिए हैं और जो वायर लगा हुआ था दोस्तों उसको भी हमने तोड़ के हटा दिए हैं। ठीक है, आइए अब इसमें ये वायर लगाते हैं। बस इस वीडियो पे आप बने रहे हैं, सारा चीज़ आपको हम डिटेल में जानकारी देते रहेंगे दोस्तों। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे लगा दिए हैं और लगाने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस वायर को सोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों। ठीक है, इसको जोड़ के इसके बाद हम चेक करके आपको दिखाते हैं। आइए दोस्तों इसको वायरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों इसको हटा देंगे यहाँ पे। मोबाइल वाला के माया क्या वो करा बोले ना लगे। देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिए हैं। आइए अब इसको टेस्ट कर लेते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। सो कस्टमर का कहना है कि बस इसमें बैस नहीं बज रहा है दोस्तों, और यहाँ पे कुछ जला हुआ भी नहीं दिख रहा है कि हम पता कर सके हाँ उस ट्रांजिस्टर खराब है। सो आइए सबसे पहले इसको लगा कर टेस्ट कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसमें भौं कर रहा है। ठीक है दोस्तों, और इसके सिवा कुछ भी नहीं है। फ्रंट में लाइट दे रहा है, ब्लूटूथ मोड में लाइट है दोस्तों यहाँ पे। पर ये जो बैस वाला है वो बस हमिंग कर रहा है, उसके सिवा और कुछ भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम इसको देखते हैं कहाँ से क्या है। सो आइए आप इस वीडियो पे बने रहें, हम आपको सारा चीज़ दिखाते रहेंगे भाई स्टेप पे स्टेप। सबसे पहले इसमें क्या करना है दोस्तों, ये जो बैस वाला अब देख पा रहे हैं यहाँ पे ये बैस का वायरिंग किया गया है। ये वाला ट्रांजिस्टर को सबसे पहले चेंज कर लेना है। ठीक है दोस्तों, इसको चेंज कर देख लेना है कि क्या है। सो यही प्रॉब्लम और कुछ नहीं है दोस्तों। आउटपुट में इसका वोल्ट बन रहा है जिसके वजह से ये हमिंग कर रहा है। आइए इसको निकाल लेते हैं और दूसरा इसमें लगाते हैं दोस्तों। ये 20-30 वाला होम थिएटर है दोस्तों। कल हमने एक होम थिएटर को रिपेयर किए हैं जिसमें 7294 आईसी लगा हुआ था दोस्तों। अगर ये वीडियो नहीं देखे होंगे तो जाकर देख लेंगे, आपको बहुत चीज़ सीखने के लिए मिलेगा दोस्तों। हेलो, अरे लो कथी हो लो यम। आइए दोस्तों इसको हम चेंज कर लेते हैं सबसे पहले। खाई
उठा के दरिया में मिले पानी में चला रहे होंगे। आ गया ना लड़ाई हमारा जेबी से करती है जेबी के पूरे खा रही पैसा मांगे छी बिस्कुट खा ला दोनों गलत है आपने पता नहीं। देख पा रहे दोस्तों, यहाँ पे सोल्डरिंग नहीं हो पा रहा था, जिसके वजह से हमने इसको खोल के और इसके बाद अभी सोल्डरिंग कर दिए हैं। फिर से हम इसको सेट कर देंगे दोस्तों। देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे सेट कर दिए हैं सभी। ठीक है, अब आइए इसको टेस्ट कर लेते हैं, क्या ये जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। दोस्तों कोई भी अगर होम थिएटर आता है, अगर आपके पास डेड कोई प्रॉब्लम आता है ना, तो सबसे पहले इस वायर को चेक कर ले दोस्तों। ठीक है, इस वायर को चेक करने के बाद यहाँ पे जो स्विच लगा हुआ है दोस्तों, उसको भी चेक कर ले। ठीक है, उसके बाद आपका ट्रांसफार्मर में पावर इन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, उसको भी चेक कर लेना है दोस्तों। आउटपुट में क्या ये 12 वोल्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा है दोस्तों, एसी वोल्ट, उसको भी चेक कर लेना है। अगर ये एसी वोल्ट 12 बन रहा है दोस्तों, तो वहाँ पे डायोड है, डायोड को इस पार में आपको कैपेसिटर पे आप देख ले कि क्या यहाँ पे 25 वोल्ट है कि नहीं है। ठीक है दोस्तों, वहाँ पे भी आप चेक कर लें कि 12 डीसी वोल्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा है। दोनों मिलाकर 12 कितना हो गया, 24 हो गया। यही आपको 25, 26, 27 वोल्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे जो कैपेसिटर है दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ठीक है ना, क्योंकि ये सीरीज कनेक्शन किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे भी चेक कर लेना है। और चेक करने के बाद इसके बाद अगर आपके सेट में कोई भी सेट में या बैस हो या ट्यूटर का हो, अगर हमिंग आ रहा है या कोई भी साउंड का इशू है, तो सबसे पहले आप क्या करें, अपने उंगली से उसको टच कर कर देखें। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे स्पीकर लगा दे, अगर ट्यूटर वाला है तो स्पीकर लगा दे, और लगाने के बाद इस प्रकार से टच कर कर देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये ट्रांजिस्टर खराब है कि नहीं। अगर मान लीजिए अगर टच करने से आपका हमिंग दे रहा है तो आपका ट्रांजिस्टर ठीक है दोस्तों। ठीक है, अगर हमिंग नहीं दे रहा है, कुछ भी नहीं दे रहा है दोस्तों, तो आपका ट्रांजिस्टर खराब है। अगर मान लीजिए हमने यहाँ पे टच कर रहे फिर भी उसमें हमिंग दे रहा है, तो इसका मतलब ये भी होता है कि जो आपका आउटपुट स्पीकर है वहाँ पे जहाँ पे कोई भी वोल्ट नहीं बनना था, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये आउटपुट स्पीकर का वायर हो गया। ठीक है दोस्तों, ये आउटपुट स्पीकर का ये वायर हो गया। यहाँ पे आपको कोई भी वोल्ट नहीं बनना है। हाँ, म्यूजिक चलने के बाद यहाँ पे आपको एसी वोल्ट मिलेगा, ऐसे में कोई भी वोल्ट नहीं बनना। अगर वहाँ पे आपको वोल्ट बन रहा है
तो सीधी सी बात, आपका ट्रांजिस्टर ख़राब है, उसको चेंज कर दीजिए, आपका 110% बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो इस प्रकार से साउंड प्रॉब्लम को टेस्टिंग कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, मान लीजिए कि यहाँ पर अगर आपका सभी के सभी सही है, फिर भी इसमें हमिंग आ रहा है, तो यहाँ पे जो 4558 ट्रांजिस्टर आईसी लगा हुआ है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, ये बैस फिल्टर आईसी है। ठीक है दोस्तों, अगर वहाँ पे भी हमिंग दे रहा है तो उसको आप रिप्लेस कर दे, दूसरा लगाकर चेक कर ले, आपका 110% बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब इसको हम चेक कर लेते हैं। चेक कर हम दिखाते हैं क्या हमारा प्रॉब्लम ये सॉल्व होता है कि सेम प्रॉब्लम रहता है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, पहले ये हमिंग कर रहा था, आवाज़ दे रहा था, भो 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 आवाज़ दे रहा था, पर अभी कुछ भी नहीं है। आइए अब इसको हम इसमें म्यूजिक भी बजाकर दिखा दे रहे हैं दोस्तों। कनेक्ट कीजिए ना मोबाइल अपना। सुन पा रहे होंगे दोस्तों, ये बेस तो दे रहा है, एकदम बिल्कुल क्लियर है दोस्तों। आइए अब ट्यूटर लगाकर भी टेस्ट कर लेते हैं। ये इसका ट्यूटर हो गया दोस्तों, ये ट्यूटर हो गया है, ये दो है। आइए दोनों को लगाकर चेक कर लेते हैं। देख पा रहे होंगे दोस्तों, लड़के भी लड़कियों को पसंद है सब। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, बजने के लिए बजता है पर साउंड क्लियर नहीं है दोस्तों। लड़के भी लड़कियों को सब बातें ही छोड़ साउंड क्लियर नहीं दे रहा है, बजने के लिए बज रहा है पर साउंड क्लियर नहीं दे रहा है दोस्तों। तो आइए इसको भी देख लेते हैं क्या करना पड़ेगा। आइए दोस्तों, इसमें जो दो नहीं बज रहा है, एक तो बज ही नहीं रहा है ट्यूटर वाला, और एक है जो जिसका आवाज़ क्लियर नहीं दे रहा है दोस्तों। ठीक है, तो आइए उसको भी चेंज कर लेते हैं, और चेंज करके हम आपको लगा कर दिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको भी निकाल लेते हैं, और निकाल कर फिर हम आपको दिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए इसको निकाल लेते हैं, सभी को खोल कर। ठीक है दोस्तों, आइए इसको भी खोल लेते हैं। लंबी देर खुद करवा दिए, इतने रुपया कथी करबे, वो तो भगवान ही जाने छै। हम तो 20,000 रुपया कमाई लेबे कर छी, नहीं बनावा पुरान बना तो ट्यूटर बनावा फाटल बनावा सुकून बस। ठीक है दोस्तों, अब देख पा रहे हैं दोनों खोल दिए हैं। आइए दोनों को निकाल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं, इसको भी हमने निकाल दिए हैं।
और एक और है इसमें निकालने वाला। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, बीच बीच में कॉल आ जाता है, आदमी लोग आ जाते हैं, जिसके वजह से हमको वीडियो रोकना पड़ता है दोस्तों। एक ही मोबाइल है और उसी मोबाइल से हम रिकॉर्ड भी कर रहे हैं दोस्तों, उसी में कॉल भी आता है, जिसके वजह से कुछ समस्या हो जाता है बीच बीच में आपको। ठीक है दोस्तों, ये दोनों हो गया। ये हम दोनों लगाते हैं अब फिर। अगला लगेगा 20 पीस। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे ये हो गया आपका 20-30 दोनों। आइए हम इसको लगा देते हैं इसमें, और लगाने के बाद इसको सोल्डरिंग भी कर देते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, जब आप ट्रांजिस्टर लगाते हैं तो उसमें आप हीटिंग पेस्ट ज़रूर लगाएं। वो लगाने से क्या होता है कि ट्रांजिस्टर का लाइफ बढ़ा रहता है दोस्तों, ठीक है ना। अगर नहीं लगाते हैं तो जल्द ख़राब होने का डर रहता है। और दूसरा चीज़ ये भी है कि ये ऑलरेडी ये पतला हीट सिन है, जिसके वजह से और मीटर बढ़ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो आप क्या करें, इसमें हीट सिन लगा दें ताकि ये अच्छे से काम करे। आइए दोस्तों, इसमें हम हीट सिन लगाकर उसके बाद हम कस देते हैं और कस के आपको दिखाते हैं दोस्तों। देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे लगा दिए हैं, ठीक है। आइए अब इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। आप देख रहे होंगे दोस्तों। अब आइए इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, अब आइए दोस्तों, इसमें जो एक्स्ट्रा लेग है ना दोस्तों, उसको कट कर दें। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे सभी लगा दिए हैं। आइए आप फिर से चेक कर लेते हैं लगाकर। देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पे कनेक्ट हो गया, ऑन हो गया है सेट हमारा। आइए अब बजाकर भी चेक कर लेते हैं। लॉक कितना है?
786 0। देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये बैस तो बजने लगा है। आइए अब जो ट्यूटर है दोस्तों, इस ट्यूटर को भी लगाकर चेक कर लेते हैं। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, आइए हम सभी में लगा आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये सारा का सारा ट्यूटर चलने लगा है दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें। इस काम को सीखना चाहते हैं दोस्तों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर इस वीडियो में आपको कोई चीज़ का कमी लगे तो कृपया आप कमेंट करें ताकि हम उसको सुधार कर सकें दोस्तों। ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।